क्या आपको भी बैक पेन और साइटिका पेन दोनों एक साथ ही है, ठीक है ना, तो उसके लिए एक बहुत बेहतरीन एक पोस्चर होता है, ठीक है ना। ये देखो कैनाल होते हैं ना, कैनाल को हम पोस्चर के अनुसार खोलते हैं, तो उसके लिए हमने क्या करना पड़ता है कि आपको लिए एक बहुत बेहतरीन पोस्चर बताऊंगा। आपने क्या करना है, बस ऐसे पैर को फोल्ड करना, ठीक है ना, इसको बोलते हैं वज्रासन। वज्रासन में बैठ जाना कैनाल खोलने के लिए। जब आपकी कैनाल खुल जाएगी तो बहुत मतलब कि आराम मिलेगा आपको, ठीक है ना। ऐसे करके आपने आगे की तरफ ऐसे चले जाना, ठीक है ना, ऐसे 5 सेकंड होल्ड करना, फिर आपने धीरे धीरे सीधे आना, ठीक है ना। इससे क्या किया कि हमने क्या कि पूरी की पूरी कैनाल खोल दी, जिससे क्या कि हमारा बैक पेन और साइटिका पेन दोनों एक साथ क्या कि ठीक होंगे।